देखिए मैं आज आपको बताऊंगा फ्लिपी बर्ड। तो आप रिकॉर्डिंग के हैरान हो जाओगे। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो अभी कुर्सी पर बैठ जाइए, इसमें भी आ सकते हैं। ये today I will show you great record of Flippy bird. Okay. अगर आपको ये डाउनलोड करना है तो मेरी डिस्क्रिप्शन में आ जाइए। मैंने देखा है कि कैसे आपको डाउनलोड करना है। तो आप देखते रहिए, इसमें बहुत माफ कर देना। तो गाइस अब हम करते हैं अपनी वीडियो शुरू। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 and last 3। तो वैसे तो मैं कब बताता हूँ, पर मुझे बहुत भरोसा है, मैं बता दूंगा। आपको मेरी आवाज़ सुन के ऐसा लग रहा हूँ कि मैं दूंगा 10 15 या 16 साल, पर मैं असली उम्र है मेरी 5 साल। मेरी आवाज़ हो गई है तो गाइस माफ कर देना। इसलिए मुझे थोड़ी बहुत इंग्लिश आती है। ओके भाई, तो मैंने इतनी छोटी उम्र में मैंने बना लिया है 45 बना लिया है मैंने, मुझे मेडल मिला है। पर मेरा असली रिकॉर्ड आप जान के हैरान हो जाएंगे, क्योंकि मेरा असली रिकॉर्ड है 152। तो आप देख के वो हो रहे होंगे कि ये बना ही नहीं सकता इतने, क्योंकि मैं 5 साल का हूँ। अब मैं आपको ये एक असली बात बता देता हूँ गाइस, ये मैंने बना रखा है। मैं 2 साल से ही फ्लैपी बर्ड की मेहनत करने लग गया था, इसीलिए तो मैं आज इसमें यहाँ तक पहुँचा हूँ। अगली बार मैं इससे भी आगे पहुँचूँगा। तो गाइस मैंने आपको खेल के दिखा दिया, अब मैं आपको बताऊँगा इसको भेजने का तरीका। तो पहले तो आप जाएंगे क्रोम, चाहे तो आप इसको प्ले स्टोर से ही डाउनलोड कर लीजिए। फ्लिपी बर्ड, फ्लिपी बर्ड। ओके गाइस, तो मैंने फ्लिपी बर्ड लिख दिया है। फ्लिपी बर्ड डॉट, तो मैं गलती से इसमें चला गया था, मैंने अब लिख लिया है। यहाँ आ गए फ्लिपी बर्ड। ये सिर्फ 3 MB का है, आप आराम से डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप हमारी डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड करेंगे और कहीं नहीं जाना पड़ेगा आपको, बस एक बटन क्लिक कीजिए और आपके सामने आ गया डाउनलोड फ्लिपी बर्ड। हाँ। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब। बाय।